कहता है अमोनिया सॉल्यूशन इज अल्कली। हाँ सर, अल्कली होता है। अमोनिया सॉल्यूशन टर्न ब्लू लिटमस पेपर टू रेड ना। अरे हरे कृष्णा सर, ये गलत है। याद रखिए कि क्यों गलत है आप समझिए ज़रा। जो अमोनिया अल्कली, अल्कली का मतलब समझते हैं सर, जो मेटल्स में आ जाते हैं अल्कली, ठीक है। तो आपको याद में रखना है 18 का जो ए वाला है वो करेक्ट है, बट जो आर है वो फॉल्स है। कैसे पता चल रहा है सरकार? अमोनिया तो अल्कली सॉल्यूशन होता है, बट अमोनिया सॉल्यूशन टर्न जो ब्लू को रेड में कन्वर्ट नहीं करता है। तो आप याद रखिए इसके लिए। तो इसके लिए क्या हो जाएगा सरकार? द करेक्ट आंसर विल बी 18 के लिए करेक्ट आंसर विल बी कि ए तो ट्रू है बट आर इज फॉल्स है, ठीक है सर। सी विल बी द करेक्ट ऑप्शन।